हाय गाइस, वेलकम टू सिंपलिस्टिक चैनल। तो मैं कुछ सोच रहा था कि अब नया क्या किया जाए, बट मैंने सोचा कि जब पुरानी चीज़ें ही ख़त्म नहीं हुई हैं तो नया क्या करूँ। तो बचपन में मैं काफ़ी कुछ लिखा करता था, हिंदी में, इंग्लिश में, मोस्टली हिंदी में मैं उर्दू इंस्पायर्ड लिखा करता था। उर्दू तो मुझे नहीं आती है, बट काफ़ी गज़लें सुनी थी मैंने, शेर व शायरी भी सुनी हुई थी, तो लिख लेता था। बेसिकली जो शेर है वो मोहब्बत के ऊपर होते हैं, और मोहब्बत भी ऐसी जो अपनी गर्लफ्रेंड या वाइफ के साथ हो रही होती है। मैंने तो आज तक कोई ऐसे शायर नहीं देखा जिसने अपने पेरेंट्स के बारे में या अपने भाई बहन के बारे में शेर व शायरी करी हो। वो देखेंगे, अगर कोई करता होगा मुझे प्लीज़ शेयर करना उसका भी लिंक। बट दिस इज़ मोस्टली अबाउट डिफरेंट मूड्स, तो आप इसको प्लीज़ यूज़ कर सकते हैं। यू आर फ्री टू यूज़ इट फॉर योर पर्सनल पर्पजेस, नॉट फॉर कमर्शियल। अगर आपने पैसा कमाया वो पैसा मेरे पास आएगा, कॉपी राइट इसकी मेरे पास है। ओके फाइन, अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना, और इस शेयर को शेयर ज़रूर करना। तो कुछ इस तरह से है, तू क्यों नहीं मिलती मुझसे जुलूसों में, तू क्यों नहीं मिलती मुझसे जुलूसों में, अब तो तुझे सिर्फ दोस्त है कह के मिलवाता हूँ। प्यार तेरे लिए अब भी है मेरे सीने में, पर वो अब अकेले में तुझे सुनाता हूँ। तुझे डर है ज़माने का या मैं अब तेरे प्यार के काबिल नहीं, या हो गई है तू किसी और की अब, और अब मैं तेरा दोस्त फाजिल नहीं। वजह जो भी हो मेरे महबूब तेरे अनजान हो जाने की, गलियों को अभी भी बेसब्री से निहारा करता हूँ। तेरी वो अल्हड़ सी चाल और मासूमों को कत्ल कर देने वाली मुस्कान आज भी झरोकों से चुराया करता हूँ। वक्त क्यों बर्बाद कर रही है तू, दिल तो बर्बाद कर ही दिया है, अब कहीं और लगता नहीं है कमबख्त। हर लम्हा, हर ख्याल, हर सजदा तुझ पे वार दिया है। तू कहती है सब खत्म हो चुका है, बस पागलपन मेरा बाकी है। जब पूछता हूं खुद को क्यों नहीं बढ़ जाता आगे, तो जवाब यही आता है कि बाकी सब तो खाक ही है। मैं उन आशिकों में से नहीं जो आबाद रहे तू कहकर आगे बढ़ जाए, मैं उन आशिकों में से नहीं हूं जो तुझे कहें तू आबाद रहे और मैं आगे बढ़ जाऊं। मैं वहीं खड़ा हूं जहां बर्बाद किया तूने, सोचता हूं रोज कि क्यों किया तूने। मैं वहीं खड़ा हूं जहां हाथ थामा था तूने, सोचता हूं फिर क्यों छुड़ा लिया तूने। खैर ये सब पुरानी बातें हैं, प्यार की कसक अब भी है पहले जैसी। मुझे पता है प्यार तू अब भी करती है मुझसे, फिर ना जाने ये हिचक कैसी। लाजमी है कभी हो जाती हैं गलत फहमियाँ, झगड़ते तो उनसे हैं जिनको अपना समझते हैं। लाजमी है कि कभी हो जाती हैं गलत फहमियाँ, झगड़ते तो उनसे हैं जिनको अपना समझते हैं। अब तो थाम ले हाथ मेरा वो संग दिल, हम आज भी तेरे नाम पे पिघलते हैं, हम आज भी तेरे नाम पे पिघलते हैं। सो गाइज, ये था मेरा पहला शेर, और वट एवर यू वॉन्ट टू कॉल इट। अगर पसंद आया हो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। कुछ बुझी हुई दिए अगर जल गए हो, चिंगारियाँ वापस से भड़क गई हों, कहीं तार छिड़े हों, तो आज ही फ़ोन उठा के मैसेज उसे ज़रूर करना, और कुछ लाइनें सुना देना, शायद काम आ जाए। टिल देन, चीयर्स।